बिल्लू पापा और मम्मी के साथ मस्ती करते हुए जा रहा होता है। तभी पापा और मम्मी में लड़ाई हो जाती है और पापा मम्मी को पानी में गिरा देते हैं और हंसने लगते हैं और दूसरी बिल्ली के साथ डांस करने लगते हैं। बिल्लू ये सब देख गुस्सा हो जाता है और घर छोड़कर चला जाता है और इधर मम्मी को बचाने एक जल परी आती है और नदी किनारे छोड़कर चली जाती है और बिल्लू पापा से बदला लेने के लिए एक पुलिस वाला बन जाता है और मम्मी के पोस्टर जगह जगह लगा देता है। तभी मम्मी पोस्टर को देख बिल्लू को कॉल कर देती है, जिससे बिल्लू तुरंत आ जाता है। फिर पापा और बिल्ली से बदला लेने के लिए पुलिस लेकर आता है और पापा और बिल्ली को हथकड़ी लगवा देता है। फिर भी आपने इनको एक लाइक नहीं किया।